नमस्ते दोस्तों। कोरोना वायरस बहुत तेज़ी से अपने पैर पसार रहा है और पूरे विश्व में करीब 9.5 लाख लोग इससे ग्रसित हो गए हैं। 48,000 के लगभग डेथ हो चुकी है। आखिर ऐसा विशेष क्या है? लाइलाज इसका कोई विशेष इलाज नहीं, तो बचाव ही इसमें सावधान। प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। तो आपको क्या करना है? सबसे बड़ी बात, फ्रीक्वेंट हैंड वॉश। और मैं आपको ये कहना चाहूँगा, हाथ को साबुन के पानी से धोना अति उत्तम है। हाथ साबुन के पानी से धोइएगा और कम से कम 20 सेकंड तक, आप मन में काउंट करिएगा, 20 सेकंड तक आप हाथ धोइएगा। जैसे आपको हर जगह बताया गया, 5 बार हाथ, 5 बार टॉर्सम, 5 बार ये, 5 बार फिंगर्स, 5 बार थंब। ये सारी प्रक्रियाएं करीब 20 सेकंड में करेगा। हर चीज़ को 5 बार करिएगा। हाथ धोना अति उत्तम है, इसी से आप बच सकते हैं।